अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद मैं करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। यार आज हम ना कुछ लेट व्लॉग स्टार्ट कर रहे हैं और उसी के चलते ना हमारे पास हमारी बकरियाँ आ चुकी हैं जो कि हैं अभी यहाँ पर बाड़े के अंदर। और यहाँ पर ना अभी आग जलानी है, कुछ देर बाद में वो भी जला दूँगा। आज ना ये सारा दिन बाहर रही हैं क्योंकि एक इनको बड़ी बेहतरीन जगह मिल गई थी खाने के लिए, ये वहाँ खाना खाती रही हैं। तो फिर अभी वापस आई हैं वहाँ से सारा दिन गुजारने के बाद और अब आके यहाँ पर आग लगा देना है मैंने। और उससे पहले ना मैंने ये जानवर खोल दिए। अच्छा, ये पेड़ यहाँ पे खुला हुआ है और बाकी ये कुछ यहाँ पर खुले हैं, कुछ उधर गए हुए हैं मुर्गियाँ। जो बड़ी मुश्का मादी परा जो हमारा वो गया हुआ है, वो आपको पीछे से नज़र आ रहा होगा, शेड वो हिल रहा है झाड़ियों में। आज ना यार सर्दी बहुत ही ज़्यादा है। आज सुबह सुबह 2 पर गया हुआ था, फिर से 3-4 दिन पहले भी 2 पर गया था और आज फिर से 2 पर गया हुआ है। अभी फ़िलहाल चल रहा है 11-12, लेकिन जो हवा चलती है ना वो फुल ठंडी है और उसकी वजह से ना जो हमारे जानवर है ना वो भी सर्दी मना रहे हैं। ये वाली मुर्गी तो नहीं मना रही, ये ठीक है। ये हमारा ये वाला मुर्गा और ख़ास तौर पर जो मादी पर है ना वो मना रहा है। और बकरियां तो माशाल्लाह से ठीक हैं। बकरियों के नीचे अभी आग भी जला देंगे और फिर उनके मामला जो है ना वो और ज़्यादा सेट हो जाएंगे। और मज़ीद हम क्या करते हैं, ये साइड भी कवर कर देते हैं। धुआं निकल जाता है जब आग प्रॉपर जलती है, तो ये साइड आगे से और ये साइड इससे प्रॉपर ब्लॉक हो जाती है। हम कपड़े लगा देते हैं यहाँ पर मोटे, तो उससे क्या होता है कि सर्दी गर्मी अंदर ही रहती है और अंदर ना बड़ा अच्छा माहौल हो जाता है। और फिर हम ना पहले लेके जाते थे 8 बजे और अब फिर हमने टाइम ना थोड़ा सा बढ़ा दिया, ड्यूरेशन उसका कुछ बढ़ा दिया। अब हम लेके जाते हैं 8:30 या 8:45 बजे, यानी कि जब तक गर्मी अंदर रहेगी तब तक हम इनको यहाँ भी रखते हैं। और फिर एक दफ़ा जब उसकी गर्मी थोड़ी कम हो गई फिर हम इनको निकाल के ऊपर इनके पिंजरे में शिफ्ट कर देते हैं। आप सोच रहे होंगे कि आज सूजी किधर है, तो जो हमारा न्यू पपी आया हुआ है हमारे पास वो भैया आ जाए हीटर के आगे, क्योंकि बाहर बहुत सर्दी है। सूरज तो निकला नहीं, कल सूरज निकला था तो फिर हमने उसको ऊपर छत पे रखा हुआ था। मैंने आपको बताया भी था कि जब तक सूरज निकलता है हम सिर्फ उतने ही दिन उसको 2-3 दिन छत पे लेके गए थे जब तक सूरज निकला था। फिर बाद में वो हीटर के आगे पड़ी होती है, अब भी वो हीटर के ही आगे है। वैसे भी आज सर्दी काफ़ी ज़्यादा है और धुंध भी पड़ रही है और जो है ना हवा वो कल की तरह फिर से आज काफ़ी ज़्यादा है। जो बाकी मुर्गियों के मामला है ना वो अल्लाह का शुक्र है ठीक चल रहे हैं, क्योंकि मुर्गियों की एक साइड कवर है, एक साइड पे आपने देखा होगा कि कारपेट लगा हुआ है, लेकिन वो भी नीचे वाला जो हमारे फ्लोर में मादी परे का ग्रुप है ना, जो वो एक काली मुर्गी फिर रही है वो और बाकी 2 मादी हैं, बल्कि सारी ही खाते हैं वो मैट। मैं आपको वहाँ से दिखा भी देता हूँ। वो मैट ना एक साइड से उन्होंने खा खा के काफ़ी ज़्यादा ख़राब किया हो। मैं दिखाता हूँ, ये आपको दिख रहा है। अब ये मादी अंदर आ गई, ये भी खाती है, हर एक मादी खाती है इस मैट को। यहाँ पर ऊपर चढ़ जाती हैं और ये मैट खाना शुरू कर देती हैं। ये इन्हीं के लिए लगाया था ताकि इनके लिए गर्मी हो, लेकिन इन जनाबे वाले ने क्या किया कि भाई अपना ही मैट खाना शुरू कर दिया। और अब जब फुल सर्दी है तो अब देखेंगे क्या होता है। खैर ये खुद ही देखेंगे। हम आगे से तो इनको कवर कर देते हैं, आगे से ना इस साइड को कवर कर देते हैं ताकि अंदर भी हवा आना जाए और यहाँ से भी ये पैक हो जाए। मुर्गियाँ ऊपर बैठी होती हैं, मुझे हमारा ऊपर वाला जोड़ा है वो ये वो यहाँ पर सुकून कर रहा होता है, इतने मसले वाली बात नहीं है। जो मुर्गी है ना, बड़ी मुर्गी जो हमारे पास नीचे वाली मुर्गी है ना, यानी कि जो बड़ी ब्रीडर हमारे पास, जैसे ये फिर रही हैं खुली, ये हो गई मादी पर फिर रहा, उसका ग्रुप हो गया। वो सर्दी की वैसे ही आती हैं क्योंकि वो बड़ी हैं, ज़ाहिरी बात है। उन्होंने एक उम्र काटी है, सर्दी भी देखी है, गर्मी भी देखी है, तो वो सह लेती हैं। मसला बस सिर्फ चूज़ों का होता है। जब तक चूज़े आपके पास है ना, आपने उनको सर्दी से बचाना होता है और उनका टेम्परेचर आपने मेंटेन करना होता है 32 से 35 तक। वो काम थोड़ा मुश्किल है, वो भी अब हम करने की कोशिश तो करते हैं, लेकिन अब अल्लाह बेहतर करेगा। और हमारे अभी तक तो चूज़े अल्लाह के शुक्र ठीक ठाक पल रहे हैं, उनको कोई मसला नहीं आया। हालांकि ना हमने उनको बल्ब लगा के दिया और ना ही उनको फीड के अलावा या अंडे के अलावा बॉयल अंडा हम उनको डालते हैं 3-4 दिन बाद। या जब सर्दी ज़्यादा हो तब हम उनको कोशिश करते हैं कि आधा सुबह डाल दें आधा शाम डाल दें। वो भी वो बहुत कम खाते हैं, उनको फीड मतलब फीड ही का खाने का पता है और अंडे वगैरह नहीं ना, इतना शौक से वो दाना खाते हैं जैसे ही ये हमारी बड़ी मुर्गियाँ खा रही हैं। अब इनको ना मैं बार बार इसलिए देख रहा हूँ कि मैं कोई तीसरी चौथी दफ़ा इनको यहाँ से निकालने लगा हूँ, लेकिन ये क्या करती हैं, बजाय वहाँ जाने के उन मुर्गियों के साथ फिरने के, ये आ जाती हैं यहाँ पर और यहाँ पर आके ना फिर ये करती हैं। अब इनको यहाँ से निकाल दें, इससे पहले ये बिल्कुल ही खात्मा कर जाएँ और किसी के खाने के लिए रहे ही ना। हमने एक ओ भाई उधर जाना, इधर नहीं जाना, चलो यहाँ से निकलो। हमने यहाँ पे ये दोबारा बीजा था ताकि ये थोड़ा ज़्यादा हो और बाकी जो हमारे जानवर हैं ना वो भी खा सकें, लेकिन ये 2 जान छोड़ेंगे तो बाकी खाएंगे। और पीछे मैं इसकी बात कर रहा था कि इस तरह बकरियां कवर हो जाती हैं और दूसरी तरफ ना हमारी मुर्गियां यहाँ पर बैठी हैं सुकून से। मुर्गियां इतने सुकून से और आराम से कैसे बैठी हैं उसके पीछे भी एक राज है, वो मैं आपको बताता हूँ। और ऊपर वाली तो एक वो बैठी है और एक ये मुर्गा बैठा हुआ है। ये अलग-अलग पता नहीं क्यों बैठे हैं, ये आराम से बैठे हैं भाई इस वजह से। यहाँ पे आपको पता है कि ये सारी तो चारों तरफ से हम ब्लॉक कर देते हैं, अंदर लगी होती है आग और आग अभी बुझी है
मतलब कुछ देर पहले, उसका अभी भी सेक है। अंदर और बाहर के टेम्परेचर में ओ भाई किधर आ रहे हो, अंदर और बाहर के टेम्परेचर में ना ज़मीन आसमान का फ़र्क है। आज काफ़ी अर्से बाद मैं रात को वीडियो बना रहा हूँ और माशाल्लाह से सही बन रही है यार, जैसा भी रिज़ल्ट आ रहा है ना, गुजारा करना है। क्योंकि मैं ना पहले वीडियो नहीं बना सका था, किसी काम से मैं चला गया था, तो फिर मैं अभी आया हूँ। अभी बकरियों को ऊपर करने का टाइम है, अभी इनको भी ऊपर करेंगे और ना इनको भी नज़र मारते हुए जाते हैं हम रात को, ताकि ना कोई मसला परेशानी हो तो हमें पता लग जाए। दूसरी तरफ हमारी बकरियों को ना आज हमने मगरिब के बाद, जब मेरे जाने से पहले हमने ना मसाला भी दे दिया। वो वाला मसाला क्या करता है, वो मसाला तो एक तो इनकी भूख बढ़ाता है, ऊपर से इनको गर्म रखता है, और जो तीसरा फ़ायदा ना उसका वो सबसे ज़्यादा है, वो सबसे ज़्यादा ना इनके पेट में जो कीड़े हैं ना वो मारता है। उसका ये फ़ायदा होता है हमें कि जो ये खाते पीते थे ना पहले, क्योंकि पहले इनको लगता बहुत कम था, तो अब माशाल्लाह से जो ये खा पी रहे हैं ना, इनको लग रहा है पहले से अब इनकी सेहत पर बहुत फ़र्क है। और माशाल्लाह से सर्दी से भी ये अच्छे से बचे हुए हैं। एक तो जो हम आग जला देते हैं उसकी वजह से, दूसरा उस मसाले की वजह से। वो मसाला हमने आज गालबन चौथी दफ़ा इनको ट्राई किया है। हमारा एक दोस्त था, उससे हमें पता लगा, तो हमने भी ट्राई करवाया और माशाल्लाह से काफ़ी अच्छा पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला उस मसाले की वजह से। और ये जो बकरी थी ना हमारी, ये वाली, ये उस मसाले के बगैर तो भाई कहीं पे टिक के चढ़ती नहीं थी, टिक के खाती नहीं थी। लेकिन जब से हमने इसको मसाला ट्राई करवाया ना, वो माशाल्लाह से इतना टिक के खा रही है कि अपना पेट अब जहाँ भी जाए ना, चाहे इसको घंटे ही चरा लो, पेट अपना भर के आती है। ये हमारी अब फ्लॉक में सबसे बड़ी बकरी है और इसी की बेटी है वो। और उसके साथ ये वाली जो बेटी है, ये आपको पता है कि ये अजवा की बेटी है हमारे पास। ये जो बकरा है ये हमने अभी कुछ देर पहले लिया था। अब खैर इनकी डिटेल तो नहीं मैं बताने लगा कि कैसे कैसे हैं, ये आपको पहले से ही पता है। अभी इनको ऊपर करने का टाइम है। मैं चाह रहा हूँ एक दफ़ा सारी बकरियाँ उठ जाए ना, जैसे ये सारे खड़े हैं, वो दो बकरियाँ जो बैठी हुई हैं ना वो भी उठ जाएं, ताकि उनको इकट्ठे एक दफ़ा उठ के ये वॉशरूम जो इन्होंने करना है यहाँ पर ही रिलैक्स हो जाएं, फिर इनको ऊपर लेके जाऊँ, बजाय ये ऊपर वाला जो इनका घर है वो जाकर गीला कर लें। अब देखें वो बकरा आग के ऊपर ही चला जाता है, इतनी इनको सर्दी मतलब लगती है, और फिर आग के ऊपर जाके खड़े होते हैं। ये जो दो खड़ी है ना छोटे, ये यहाँ पर ही खड़े होते हैं, यहाँ से हिलते ही नहीं है। पता नहीं क्या चक्कर है ये, मतलब जब से आग जलेगी ना ये तब से यहाँ पे ही खड़े होंगे, और आग चाहे तेज़ हो चाहे स्लो, इन्होंने यहाँ पे ही खड़े रहना, इन्होंने छोटों ने नहीं हिलना। जो बड़े हैं वो फिर आगे पीछे हो जाते हैं, जैसे ये बैठ गए हैं इसके नीचे आके। अच्छा एक और बात है, जब से ये आए हैं ना आज ये तभी से नहीं हिल रहे वो जो बैठी हुई हैं, क्योंकि वो थक बहुत ज़्यादा गई हैं। पहले तो दोपहर में आ जाती थी वापस, लेकिन अभी वापस नहीं आई आज, इस वजह से कुछ ज़्यादा थक गई हैं। तो चलें अभी इनको ऊपर लेके चलते हैं, क्योंकि अब मैंने ये हटा दिया, तो इनकी इतनी ज़्यादा सर्दी में इनको रखना ठीक नहीं है। अभी ये उठाते हैं, ये आगे वही कंबल है जो पिछले साल हमने ऊपर लगाया हुआ था, और इनको निकालते हैं बाहर। अंदर माशाल्लाह यार माहौल बहुत ही गर्म है, ये अच्छी बात है भाई। गर्म गर्म माहौल में हम भी बैठ जाते हैं आग जला के ना, यहाँ पे हम मगरिब के बाद जलाते हैं, और हम खुद भी आधा घंटा, जब तक आग फुल तेज़ होती है ना तब तक हम पास ही होते हैं। फिर बाद में आग स्लो करके हम ऊपर चले जाते हैं, और आहिस्ता आहिस्ता आग खुद ब खुद ही बुझ जाती है। अभी बकरियां ना आहिस्ता आहिस्ता करके ये देखें एक एक बाहर ही जा रही है। अब वो जो बैठी है ना वो अब उठी हैं, पहले उठ ही नहीं रही थी, पता नहीं क्या वजह थी। तो वो कह रही थी भाई हम सुकून से ही बैठेंगी। अब ये कुछ घूमेंगी फिरेंगी, रिलैक्स होंगी, अपनी टांगें वगैरह खोलेंगी, जो वॉशरूम वगैरह करना चाहे वो वॉशरूम कर लेगी। और फिर हम इनको ना ये देखें, या वॉशरूम यहाँ पे करने का ये फ़ायदा है कि इनका ऊपर वाला जहाँ पे इन्होंने रात रहना ना वो नहीं गीला होगा।